राम राम भाइयों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ बढ़िया हो गया। तो आज हम बात करेंगे बेहद ही एक खास टॉपिक पर, जिसका नाम है कप सिरप। एक कप सिरप, जी हाँ भाइयों, एक कप सिरप लोगों की जान की दुश्मन बन चुकी है। ना जाने कितने बच्चों, कितने मरीजों की उसने डेथ कर दी है। तो देखते हैं वो कैसे कैसे काम करती है अपना, है ना। और उस सिरप में क्या प्रेजेंट है। उस सिरप में एक सॉल्वेंट प्रेजेंट होता है जिसका नाम है DEG, डाई एथिलीन ग्लाइकोल, और एक है EG, एथिलीन ग्लाइकोल। ये दोनों ही सॉल्वेंट बहुत ही खतरनाक हैं जो यूज किए जाते हैं एज अ सॉल्वेंट किसी सिरप में, कप सिरप में यूज किया गया। जी हाँ भाइयों, ये दोनों ही सॉल्वेंट कोज करते हैं टॉक्सिसिटी हमारी बॉडी में। जब हम इसे इनहेल करते हैं सिरप को, उसके बाद ये हमारी बॉडी में डिसॉल्व होने के बाद टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, जिससे हमें बीमारियाँ होती हैं और हमारी डेथ हो जाती है। तरह तरह की बीमारी होती हैं, जैसे नेफ्रोटॉक्सिसिटी, है ना, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स, है ना, वॉमिटिंग, हाँ, ऐसे ऐसे होते हैं। किडनी फेलियर हो जाते हैं, किडनी फेलियर से खत्म ऐसा होता है, ठीक है ना। चलो और देखते हैं हम डिटेल में वीडियो को। तो चलो दोस्तों, देखते हैं कैसे वर्क करती है, इसमें क्या होता है, ठीक है ना। जो कप सिरप है, इसमें ना DEG प्रेजेंट होता है। DEG होता है इसमें एक डाइथाइलिन ग्लाइकोल। DEG फ्लोन मैंने डाइथाइलिन ग्लाइकोल विच वर्क ऑफ ए सॉल्वेंट, जो एक सॉल्वेंट का काम करती है, ठीक। इसके यूजेस की बात करें, इट इज़ नॉट यूज ओनली इन फार्मा इंडस्ट्री, ना केवल फार्मा के इंडस्ट्री में काम यूज की जाती है। इट इज़ यूज आल्सो मैनी अदर कंपनीज एंड इंडस्ट्रीज, इस तरह की और भी कंपनियों में ये यूज की जाती है। इसका काम और भी कंपनियों में होता है, जैसे कि वर्क फॉर पेंट्स, जो पेंट्स बनाते हैं उनके लिए भी काम करती है एज ए सॉल्वेंट की तरह, कूलेंट की तरह भी काम करती है। एंड देयर हैव मैनी अदर पर्पस, और इसके और भी कई उद्देश्य हैं, ठीक है, यानी छोड़ के और भी कई उद्देश्य हैं इसके। अब बात करते हैं हम अपनी बात, ठीक है ना, कि हमारी क्या इसमें हमें क्यों मतलब वो है इसका हाउ टू यूज इन फार्मा इंडस्ट्री। फार्मा इंडस्ट्री में कैसे यूज होती है ये हमारी फार्मा इंडस्ट्री जो है, जिसके अंदर हम दवा बनाते हैं अपनी, उसके अंदर कैसे यूज होती है। इट इज़ यूज इन फार्मा इंडस्ट्री एज अडल्ट्रेंट, एक मिलावट की तरह यूज होती है। जैसे कि आपने सुना होगा, आज के टाइम पर, आज के दौर में लोग तरह तरह की मिलावट लेके आ रहे हैं अपने प्रोडक्ट में। जो भी कोई नया प्रोडक्ट बनता है, हर प्रोडक्ट में कोई ना कोई मिलावट मिलेगी, हर प्रोडक्ट में कोई ना कोई मिलावट मिलेगी। तो उसी तरह से हमारी ये फार्मा इंडस्ट्री है, उसके अंदर भी टैबलेट, एलिक्सर्स, ऑइंटमेंट्स, कैप्सूल्स, है ना, सीरप्स वगैरह सब में मिलावट आ रही है। कुछ ना कुछ मिला ही रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन एक लिमिटेड अमाउंट में। अडल्ट्रेंट आर मेनी टाइप्स, बट दिस अडल्ट्रेंट टाइप आर वेरी डेंजरस। अडल्ट्रेंट तो बहुत तरह के होते हैं, जैसे कि मैंने भी बताया कि कभी ना कहीं कैसी ना कैसी मिलावट आ ही रही है, कैसे भी प्रोडक्ट से। कोई सा भी सही, कोई भी 100% प्योर नहीं होता, किसी न किसी हर प्रोडक्ट में मिलावट है। तो ऐसे इसमें मिलावट है, लेकिन ये जो मिलावट है ना, वो बहुत ख़तरनाक है। अब देखो इसमें क्या होता है। प्रोपाइलिन ग्लाइकोल प्लस ग्लिसरॉल, ये दोनों चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, मतलब इंक्लूड होती हैं इसके अंदर। सो इट इज़ यूज्ड इन लिमिटेड अमाउंट एंड क्वांटिटी, ये एक लिमिटेड अमाउंट में या फिर एक हम कह सकते हैं एक सीमित मात्रा में यूज होती है, ठीक। अब देखो, हाउ इट इज़ टाइप ऑफ टॉक्सिसिटी, किस तरह की टॉक्सिसिटी है ये, किस तरह की टॉक्सिसिटी है ये। व्हाट इज़ द रीज़न ऑफ इट, इसका क्या कारण है। तो देखो, दैट नाउ, जो कि अब DEG यूज इन लिमिटेड अमाउंट बाई गवर्नमेंट अब इसे लिमिटेड अमाउंट में कैसे यूज कर रही है, ठीक है ना। हाउ डज DEG बिकम टॉक्सिक, DEG अब कैसे टॉक्सिक होगी। मेटाबॉलिक पाथवे इसका मेटाबॉलिज्म कैसे होता है। देखो,
पहला मेटाबॉलिज्म होगा DEG। DEG होगा देखो एल्कोहल डिहाइड्रोजिनेस की प्रेजेंस में। इसका इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बनेगा एल्डिहाइड या कीटोन, कोई बन सकता है, ठीक है ना। इसका ये प्रोडक्ट बनेगा। अब इसके बाद देखो एल्डिहाइड। एल्डिहाइड क्या होगा, एल्डिहाइड का हाइड्रोजिनेशन होगा, हाइड्रोजिनेशन की प्रेजेंस में, ठीक है ना। ये क्या बनेगा, हाइड्रोजिनेशन की प्रेजेंस में एल्डिहाइड डिहाइड्रोजिनेस होके डाइग्लाइकोलिक एसिड बनाएगा, DGA, डाइग्लाइकोलिक एसिड, ठीक है ना। अब क्या होगा, ये क्या करेगा, देखो इट कॉज नेफ्रोटॉक्सिसिटी, क्या कर रहा है, नेफ्रोटॉक्सिसिटी कर रहा है, कौन, डाइग्लाइकोलिक एसिड। डाइग्लाइकोलिक एसिड कॉज करेगा नेफ्रोटॉक्सिसिटी, ठीक है ना। ड्यू टू इट, जिसके कारण हमें क्या होगा, किडनी फेल्यूर, यानी किडनी फेल होगी। उसके बाद क्या होगा, लोगों की डेथ होगी इन लार्ज अमाउंट, कुछ पता नहीं है कितनी अमाउंट में हो। अच्छा, टॉक्सिक इफेक्ट देखो इसके, टॉक्सिक इफेक्ट क्या होंगे, जहरीले, मतलब उसके जो प्रभाव होगा, जहरीला प्रभाव कितना होगा। डिजीज डैमेज किडनी सेल्स, किडनी सेल्स को डैमेज कर देगी, ठीक। प्रॉक्सिमल ट्यूबुलर सेल्स, प्रॉक्सिमल ट्यूबल सेल्स को, प्रॉक्सिमल ट्यूबल सेल्स पे जाकर के अपना असर दिखाएगी। सेलुलर एनर्जी ख़त्म कर देगी। डिसरप्शन होगा, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होंगे, डिप्रेशन होगा, वॉमिटिंग होगी, लेथल ग्लैंड कॉजेज होंगे, मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगा, ठीक है ना। ऐसी चीज़ होती है इसमें। और क्या हुआ, ऐसा नहीं है कि हम इसे अभी से यूज कर रहे हैं, हम इसे आजकल से नहीं, बहुत टाइम से यूज कर रहे हैं, ठीक है ना। इट इज़ कंटिन्यू बिफोर एवर नाउ डेज, अभी से बहुत पहले से यूज कर रहे हैं। इफ़ यू लर्न, आपको याद होगा, एक होता है थैलेडोमाइड ट्रेजेडी। ये एक ऐसी कंडीशन थी जहाँ पे क्या हुआ था, ड्यू टू इट, एक ऐसा वो होता है सॉल्वेंट जिसके कारण एक होता फोकोमोलिया टाइप डिसीज कॉज, फोकोमोलिया टाइप डिसीज कॉज हुई थी उससे, इसी चीज़ से, टेलेजो टेलेडोमाइट से, टेलेडोमाइट ट्रेजेडी से फोकोमोलिया टाइप डिसीज कॉज हुई थी। देन दैट इज बैंड वर्ल्ड वाइड, ये वर्ल्ड वाइड बैन हो गई अब जी, ठीक है ना, यही वर्ल्ड वाइड बैन कर दी गई है। सो भाई डू वी बेट दैट सो एनी ए लॉस देन वी बैंड, तो हम क्यों मतलब बेट करते हैं इसका कि ये कोई ऐसा हानि दिखाए, हानि पहुंचाए, उसके बाद ही हम इसे बैन करें, है ना, कोई लॉस करे तभी हम इसे बैन करें। वाइल प्रूव्ड, जबकि ये साबित है, दैट DEG डाइइथाइलिन ग्लाइकोल कॉज टॉक्सिसिटी, जबकि ये साबित हो चुका है कि DEG यानी डाइइथाइलिन ग्लाइकोल हमारे अंदर जहर बनाएगी, टॉक्सिसिटी कॉज करेगी। सो DEG इज़ द मोस्ट पॉपुलर रीज़न, DEG क्या है, बहुत ही एक पॉपुलर रीज़न है, कारण है, इन होल कंट्री, हमारे पूरे देश में हलचल मचाने वाला एक DEG बहुत बड़ा कारण है, ठीक है ना। ऑल एंड आफ्टर ऑल टेक द डिसीजन अंडर इट इज़ वेरी इम्प्रेसिव, लेकिन अब ये जो है हमारी जो एक कमेटी है उसके अंडर पहुंच चुका है, उसने डिसीजन में ले लिया है अपने, उसमें हमने अंडर में लिया है। मैंने कप सिरप है बैंड, इससे रिलेटेड जितनी भी कप सिरप हैं सब बैन हो चुके हैं। वाट वी हैपन्ड बिफोर इट, इससे पहले क्या हुआ ये देखो, ठीक है ना। अभी फिलहाल में तो ये अंडरटेकिंग ऑल टेकिंग द डिसीजन अंडर इट, मैनी इम्प्रेसिव, वेरी इम्प्रेसिव, बहुत ही चौंकाने वाला है, बहुत ही चौंकाने वाला डिसीजन ले लिया गया इसके आगे, ठीक है ना। अब देखो, ऑल ऑफ द रिपोर्ट सबमिटेड टू DCGI फ्रॉम वेयर क्रिएट दिस सीन, यानी MP, ये क्या हुआ है, ऑल ऑफ द रिपोर्ट सबमिटेड, पूरी रिपोर्ट सबमिटेड कर दी गई है, किसको, DCGI को। DCGI कौन है, ड्रग कंट्रोलर, एक मिनट, ड्रग कंट्रोलर, वन मिनट,
हाँ, ड्रग कंट्रोलर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फ्रॉम वेयर क्रिएट द सीन MP, ठीक है ना। यानी कि जहाँ ये जिस जगह पर ये सीन बना, जिस जगह पर सीन हुआ, जहाँ पर मौतें हुई, जहाँ पर इसका इफेक्ट देखने को मिला, वहाँ से इसको ड्रग कंट्रोल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिपोर्ट सबमिट कर दी गई है, ठीक है। दैट प्लेस ऑफ ड्रग कंट्रोलर सेंट ए रिपोर्ट रिलेटेड टू दिस ऑल ओवर इशूज ऑन 9 अक्टूबर 2025 को 9 अक्टूबर 2025 को पूरी रिपोर्ट सबमिट कर दी गई है। किसको? ड्रग कंट्रोलर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ड्रग कंट्रोलर द्वारा DCGI को, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ड्रग कंट्रोलर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। आफ्टर ऑल दैट विद इन 24 आवर्स इमीडिएट टेकिंग एक्शन। आफ्टर ऑल दैट्स मतलब इसके पूरे इसको पूरा होने के बाद 24 घंटे के अंदर, इसके पहुंचने के बाद पूरे 24 घंटे के अंदर इमीडिएट टेकिंग एक्शन, ये एक्शन में ले ली गई, ठीक। अब बात करते हैं व्हाट वुड बी चेंजेस रेगुलेशन रूल्स दैट हैड नॉट कॉज क्रिएट एनी मिस्टेक्स एट दिस टाइम इन फ्यूचर टाइम। मतलब अब इसमें क्या चेंजेस, क्या रूल्स, क्या रेगुलेशंस हो सकते हैं, है ना, जिससे कि ये आगे जाके कोई भी मिस्टेक, कोई भी गलती, कोई भी टॉक्सिसिटी फ्यूचर टाइम में कोई भी इसका यूज ना हो, ठीक। तो देखते हैं। अरेंज अ मीटिंग विद ऑल मेंबर्स एट पुट आउट द सजेशन एज वेल एज क्रिएट अमेंडेड इन अंडर इन इंडियन फार्माकोपिया 9th एडिशन 2022। एक मीटिंग अरेंज की गई, एक बैठक बनाई, ठीक। उसके अंदर सभी मेंबर थे जो उसमें इंक्लूड है, जो उसमें एक पर्टिकुलर कमेटी में हैं, ठीक है ना। जितने भी मेंबर हैं पर्टिकुलर कमेटी के, वो सारे बैठे एक जगह। उन्होंने एक डिसीजन लिया, उसने एक सजेशन निकाला, और उस सजेशन उसके साथ साथ एक क्रिएट अमेंडमेंट, यानी जो इंडियन फार्माकोपिया एक संशोधन जो उन्होंने बनाया था 2022 9th एडिशन, 9वें एडिशन में, जो अभी 2022 में पब्लिश हुआ है, उस एडिशन में करेक्शन किया, ठीक है ना। तो करेक्शन क्या देखो, इन विच प्रेजेंट न्यू अमेंडमेंट न्यू चेंजेस रिगार्डिंग DEG। अब क्या होगा देखो, जब तुम उसे खोलोगे या पढ़ोगे कभी भी, तो उसमें एक नया संशोधन देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? रिगार्डिंग टू DEG, डाई इथाइलिन ग्लाइकोल, एंड DE डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल EG, ठीक है ना, इथाइलिन ग्लाइकोल EG। अब देखो, टेस्टिंग ऑफ DEG एंड EG आर मैंडेटरी दैट एनी टाइप ऑफ रॉ मटेरियल, यानी कि DEG और EG की टेस्टिंग जो है वो मैंडेटरी कर दी गई है। एनी टाइप ऑफ मटेरियल टेस्टिंग ऑफ DEG एंड EG मैंडेटरी दैट एनी टाइप ऑफ रॉ मटेरियल। देखो, प्रोडक्ट एंड एनी टाइप ऑफ फिनिश्ड प्रोडक्ट, रॉ मटेरियल और किसी भी तरह का एक फिनिश्ड प्रोडक्ट हो उसमें, स्पेशली ओरली डोसेस फॉर्म में, एज अ सॉल्वेंट, कोई भी सॉल्वेंट की तरह। सो दैट प्लेस द टेस्टिंग ऑफ DEG एंड EG है मैंडेटरी। उस जगह पर हमारी DEG, हमने यहाँ देखा प्रोडक्ट, रॉ मटेरियल प्रोडक्ट और एनी टाइप ऑफ फिनिश्ड प्रोडक्ट, ठीक है ना, स्पेशली ओरल लिक्विड डोसेस फॉर्म, ज़्यादातर किसके लिए? ओरल लिक्विड डोसेस फॉर्म के लिए, यानी कि सिरप्स, है ना, जो हम लेते हैं टैबलेट्स वगैरह, सिरप से ज़्यादातर, सिरप, सस्पेंशन, एमल्सन वगैरह, ये होती है हमारे ओरल लिक्विड डोसेस फॉर्म। तो DEG एंड EG हैव मैंडेटरी टेस्टिंग, इन दोनों की टेस्टिंग उसमें मैंडेटरी कर दी गई है। अच्छा, अब कहा क्या उसमें देखो, सीज द गवर्नमेंट अबाउट इट, इसके बारे में गवर्नमेंट ने क्या कहा है, गवर्नमेंट ने भी कहा और ड्रग कंट्रोलर ने भी बोला है, ठीक है ना। लेस देन 1% शुड बी नीडेड, यानी कि 1% से कम होनी चाहिए, ना तो बराबर होनी चाहिए 1% के, और ना ही 1% से ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है ना। आइदर इक्वल और मोर देन, ना तो इससे ज़्यादा होनी चाहिए, नाइदर
नाइदर, ठीक है ना, नाइदर इक्वल एंड नो मोर देन इट, इससे दे आर नॉट गिविंग द परमिशन और नॉट परमिएबल, ना तो उसे परमिशन दी जाए और ना उसे परमिएबल किया जाए। एंड इट इंक्लूडेड रिकमेंडेशन कैटेगरी, और इसे क्या कर दिया है, रिकमेंडेशन कैटेगरी में इंक्लूड कर दी जाए, मतलब उसमें रिकमेंडेशन कैटेगरी में डाल दिया जाए, ठीक है ना, बेकार कर दी जाए, मतलब रूल हटा दी जाए, नेक्स्ट कर दी जाए। अच्छा अब देखो इसे डिटेल क्या है पूरी, ये कैसे हुआ। पहले ये हुआ कि इसमें देखो एक्शन लिया गया डिटेल पूरी। रिपोर्ट सबमिट की गई एमपी ड्रग कंट्रोलर यानी मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर से, कहाँ की गई, डीसीजीआई को। डीसीजीआई कौन है, डीसीजीआई है ड्रग कंट्रोलर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जो इंडिया की पूरी एक कमेटी है, जो कमीशन है वहाँ पे, ठीक है ना। कब की गई, 9 अक्टूबर, ठीक है ना, 9 अक्टूबर को ये की गई, 9 अक्टूबर 2025। सेंट्रल एक्शन केंद्र के द्वारा जो एक्शन लिया गया, ठीक है ना, वो कब लिया गया, विद इन 24 आवर्स, यानी रिपोर्ट सबमिट हुई है उसके 24 घंटे के अंदर अंदर एक्शन ले लिया गया। किससे, डीसीजीआई एंड इंडियन फार्माकोपिया कमीशन, दोनों ने, डीसीजीआई और इंडियन फार्माकोपिया कमीशन दोनों ने इसे 24 घंटे के अंदर एक्शन में ले लिया। आईपीसी इंडियन फार्माकोपिया कमीशन तो कॉग्नाइजेशन यानी अपने कंट्रोल में ले लिया, अपने अंडर में ले लिया, ठीक है ना। अमेंडमेंट इशूज, जो ना संशोधन किया वो इशू कब किया, 10 अक्टूबर 2025। अमेंडमेंट टू 9th एडिशन ऑफ इंडियन फार्माकोपिया, यानी जो अमेंडमेंट हुआ वो किससे हुआ, 9th एडिशन ऑफ इंडियन फार्माकोपिया के 9th एडिशन में हुआ। EOIP इंडियन EOIP एडिशन ऑफ इंडियन फार्माकोपिया 2022 इसमें मिलेगा, ठीक है ना। EOIP मतलब एडिशन ऑफ इंडियन फार्माकोपिया, मैं लिख देता हूँ एक बार, EOIP। ठीक है, और ये था 2022, ठीक है ना, इसमें था, ठीक है। और देखो अभी इसमें क्या है, न्यू रूल्स, ठीक है ना। टेस्टिंग ऑफ DEG एंड EG नाउ मैंडेटरी फॉर ऑल ओरल लिक्विड। अब टेस्टिंग क्या है, टेस्टिंग है DEG की और EG की, नाउ मैंडेटरी फॉर ऑल ओरल लिक्विड डोज फॉर्म, पूरी जितनी भी ओरल लिक्विड डोज फॉर्म है ना उसमें DEG और EG की टेस्टिंग मैंडेटरी कर दी गई है, ठीक है ना। जितनी भी लिक्विड प्रिपरेशन होंगी, ओरल लिक्विड जितनी प्रिपरेशन होंगी उसमें DEG और EG की जो टेस्टिंग है वो मैंडेटरी कर दी गई है, सब में होना जरूरी है, बोथ रॉ मटेरियल एंड फिनिश्ड प्रोडक्ट, दोनों में, या वो कच्चा पदार्थ हो या वो फिनिश्ड प्रोडक्ट हो, बना हुआ हो, दोनों में, ठीक है। लिमिटेड, इसकी जो लिमिट रहेगी वो क्या रहेगी, लेस देन 0.1%, एनी सैम्पल एक्सिस्टिंग दिस डिक्लेरेशन, यानी कि जो डिक्लेरेशन कर दिया है उससे अगर ज़्यादा होती है किसी सैंपल में, लेस देन 0.1% से अधिक होती है, तब नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी, फिर वो अंडर द स्टैंडर्ड क्वालिटी के अंदर वो नहीं आएगी, नहीं मानी जाएगी, वो ठीक नहीं मानी जाएगी, उसे रिकमेंडेशन कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। और ये जो सर्कुलर है, ये पूरी प्रणाली उन्होंने तैयार की है, पूरी जो एक डिसीजन लिया है, पूरा जो एक संशोधन किया है वो सबको भेज दिया गया। सर्कुलर सेंड टू ऑल स्टेट ड्रग कंट्रोल, सभी ड्रग कंट्रोल को भेज दिया गया, सभी स्टेट के ड्रग लैब्स में भेज दिया गया, फार्मा एसोसिएशंस को भेज दिया गया और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को भी भेज दिया गया है, ठीक।
अब देखो ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या कह रहा है। Based on scientific recommendation, immediate change are introduced in certain monograph testing. Diethylene glycol and ethylene glycol is now mandatory in both raw material and finished products or liquid products. ठीक है ना, मतलब वही चीज़ है कि इसमें दोनों में ईजी और डीईजी दोनों की एक तो टेस्टिंग मैंडेटरी कर दी गई है, चाहे वो फिर रॉ मटेरियल हो चाहे वो फिनिश प्रोडक्ट हो, दोनों के लिए। ठीक है ना, और इसमें इमीडिएट चेंजेस किए गए हैं और जो रिकमेंडेशन कैटेगरी में थे, रिकमेंडेशन के आधार पर, साइंटिफिक रिकमेंडेशन कैटेगरी के आधार पर इन्होंने इमीडिएट चेंजेस किए हैं। ठीक है ना, जल्दबाजी में। तो भाइयों, दिस इज़ ऑल ब्लैंक ट्रूथ ऑफ डीईजी एथिलीन डाइथिलीन ग्लाइकोल। ये पूरा का पूरा काला सच है। हाउ टू इफेक्ट ऑन स्मॉल चिल्ड्रन, जैसे बच्चों पर कैसे इफेक्ट करता है ये, है ना। हाउ टू यूज़ एज अडल्ट, कैसे अडल्ट में कैसे मिलावट में ये यूज हो रहा है ना। इसकी जो टेस्टिंग है ना बहुत मतलब बढ़िया की है इन्होंने, टेस्टिंग इसमें रखी गई है। ठीक है ना, तो दोस्तों आप कमेंट करके बताना ये डिसीजन आपको कैसा लगा गवर्नमेंट के थ्रू। ठीक है ना, और आप भी बचिए, औरों को भी बताइए, औरों को भी बचाइए इस भयंकर मेडिसिन को, इस सिरप्स को यूज करने से। ठीक है ना, है ना। आपने देखा किस तरह से देखो यूज हो रही है ये, है ना, किस तरह से हानि पहुंचा रही है हमें। चलो ठीक है दोस्तों, फिर आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।